ले खुलेंगे नहीं बाद में। यहाँ पर ऊँचा दो लगा बोल लगा ऊपर रख। ये पूरा पहुंचेगा ही नहीं लेटर। हाँ पहुँच जाएगा। एक डला रुक जा लग जाएगा। ऊपर नीचे ऊपर उठा दूँ मैं इसको। वाटर था क्या इसमें? क्या नहीं आ रहा क्या? हाँ अब तो कहीं भी उठा लो। नहीं आ रहा दिखे। नहीं आ गया ना, ऊपर उठाएगा। यहाँ से ये उठे, ये बीच में खोला खोला। ठीक है, वो तो पूरा ही उठाएगा। स्टेप नहीं रखने का जुगाड़ है। ये भी चलावे नहीं तो चालान बनाते हुए बड़ी गाड़ी थोड़ी नीचे करना पड़ेगा सही। देखना पड़े चाहे कुछ भी है। पर स्टेप नहीं रखने का जुगाड़ बढ़िया। स्टेपनी का भी है, नहीं तो चालान बना दे। कोई चालान चालान बनाते ना इसको चलाना पड़ता है इसको। हाँ लोकल में तो नहीं चलाते, वो अदर में चलाना पड़ता होगा, जैसे कि नहीं चाहे वो यहाँ कड़ा ना टोल पे सिटी में ऐसे चलाना पड़ता है। बस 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 दोबारा खोलना भी है उनको। ले ले ये पाना ले, नहीं ढीला कर दीजिए, मैं मासा बंद करूँ। ये नहीं नहीं है क्या? नहीं नहीं, नया नया है ना इसलिए। वहाँ तो पूरा क्या है, हाँ? वहाँ तो पूरा आ जाएगा तो एक साथ ही क्या बोल रहे हो? है ना, घुमा तो पूरा एक साथ ही आ जाएगा वो तो। अरे वो चेक करा हो जाता है ना। वाह निकाल ले, चेक निकाल ले। ये टमी कौन दे ले नीचे दी तो खींच लो पकड़ कर तो वैसे भी आ जाएगा। वही खींच ले। ले मोबाइल पकड़ के उड़ जाएगा। आठ में जगह में उखाड़ फुल तो घुने बजे मेरे तो गुट्टे में भी इतना ही वजन है, उसमें भी इतना ही है। इस रोड पे तो हैगी हैगी हैगी, पर नॉन वेज है। अरे नहीं वो गाड़ी खड़ी करनी है हमारा होटल। चौकीदार वकीदार तो कोई नहीं रहेगा है ना। नॉन वेज है यार, वो तो बंद करके चल जाता।